आज मेरे पापा ने मेरे को महसूस कराया कि मैं भी पापा की परी हूँ। गाइस 2 दिन से बारिश का मौसम हो रहा है और हमारे यहाँ कीचड़ हो गई, आप देख सकते हैं। तो फिर मेरा यहाँ पर ना पैर फिसल गया था, तो पापा ने वो चीज़ देख ली। फिर उन्होंने यहाँ पर ये ब्रिज बना दिया। गाइस यू कैन सी दिस इज़ फॉर मी। और यहाँ पर ना मैं बर्तन धुलती थी, तो बारिश में मैं भीग ना जाऊँ, तो पापा ने यहाँ पर ये छत्र छाया भी बना दी मेरे लिए। सो गाइज दीज स्मॉल एफर्ट्स बाय माई फादर मेड मी फील दैट आई एम ऑल्सो पापा की परी।